ये भाई मकाओ है और ये इसे काकाटू कहते हैं, ये वाला। और ये ग्रे पैरेट है, ये बहुत ही ज़हीन होते हैं ग्रे पैरेट। और ये अपना पाकिस्तानी हो गया, पहाड़ी इसे कहते हैं, इसे पहाड़ी कहते हैं। और ये भी अपने पहाड़ी हो गए ये वाले। और ये इसको लाहौरी कहते हैं, ये इनको, ये वाले लाहौरी। ये छोटे वाले हो गए। बस ठीक। ये चिड़िया छोटी छोटी।